अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो यार कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र अभी मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो यार आज मैं जो आपको सीन दिखाने वाला हूँ ना, तो मैं भी अभी उठा हूँ तकरीबन 12:30 बज रहे हैं, ठीक है। और मेरी क्लास हो चुकी है, 10 मिनट पड़े हैं। मैं अभी तो काफ़ी लेट हो चुका हूँ। टैक्सी बुलाई है, वो आ रही है। तो जैसे ही मैं सुबह सुबह उठा तो यार मैंने बाहर का जो सीन देखा ना, तो आप भी देख के हैरान हो जाएंगे। कल बिल्कुल साफ था और अभी देखें, चेक करें जनाब, इस साल की सबसे हैवी स्नो फॉलिंग, सबसे हैवी स्नो फॉलिंग इस साल की। और ये देखें, ये आपको ये देखें कितनी कितनी ज़्यादा हुई है रात। ये सारी रात हुई है, 2-2 फीट तक जनाब स्नोफॉल हुई है। तो ये देखें अभी टैक्सी बुलाई है यार, 8 से 10 मिनट पड़े हैं क्लास को। मैं काफ़ी लेट हो चुका हूँ। हमारी 2 क्लासेस हैं, एक GIT की क्लास है और एक हमारी है रेडियोलॉजी की क्लास। तो जो पहली क्लास है वो हॉस्पिटल है, दूसरी क्लास जो है वो हमारी लैब कैंपस है। तो यार ये देखें इधर कितना प्यारा व्यू है। मुझे आगे लेट हो चुकी है और तकरीबन 3 मिनट पड़े हैं क्लास को। स्नो भी पड़ी है और गाड़ी टैक्सी वाला भी है स्लो चला। क्लास का 2 मिनट ऊपर हो चुके हैं और मैम भी क्लास में आ गई है। मैं अभी सेंटर पहुंचा हूँ। कहा तो है कि यार थोड़ा सास हो जाए, अब देखो क्या होता है यार। स्नो बहुत हैवी है, ये सारी रात स्नो होती रही और अभी भी हल्की हल्की स्नो हो रही है। भाई ये हम पहुंच गए हैं आजमी, 5 मिनट ऊपर हो गए हैं भाई, लेकिन अभी तक मैं नहीं पहुंचा, 5 मिनट लेट हूँ भाई। पहुंच गया हूँ पर 8 से 10 मिनट ऊपर हो गए। देखते हैं क्या। तो भाई क्लास लेके आ गए हैं। GIT की क्लास हो गई है ख़त्म, एब्सेंट ही नहीं लगी, शुक्र है बच गया। और अभी हम जा रहे हैं रेडियो की क्लास लेने। 10 मिनट की ब्रेक है दरमियान में, उसके बाद रेडियो की क्लास है। शुक्र है अब्दुल्ला भाई टाइम पर आ गए। हमने तो सोचा था कि भाई की एब्सेंट है आज। भैया ये स्नो आप देखें ना, बस मैं आपको आज स्नो ही सारी दिखाऊंगा। और आज तो जो है रेगिस्तान बना हुआ है कनाडा, बहुत स्नो है मैन। अच्छा, आप तो सुबह उठे नहीं, हम तो आपको उठा उठा के थक गए। हम आए आपके लिए चाय बनाई है और आप सो रहे थे। भाई सुबह मैं उठा हूँ, मैंने जब देखा है ना उठ के, फिर मुझे ना पहले से ठंड नहीं लग रही थी, फिर मुझे देख के ठंड लगने लगी, फिर मैं सो और गया मैं दोबारा। उठा हूँ, मैंने जगह जो उठाया है कि अब्दुल्ला रोज तेरे लिए चाय बना के लाया हूँ मैं। होए होए आपको होए नींद ही बहुत होए, बस अब सही बात बताऊँ, चाय में चीनी नहीं थी। हाँ मैंने थोड़ी कम डाली थी आज। ये जी इधर हॉस्पिटल है और पता नहीं चल रहा कहाँ से जाना है कहाँ से आना है, कोई रोड। ये देख कितनी है, जैन पाओ मारे अंदर। बच्चे विद सूद बदला लूंगा तेरे से, इस यार मेरी एब्सेंटी लेक्चर में लगवा दी थी। सो गाइस अभी हम दोनों क्लास से लेके वापस घर पहुंच चुके हैं और अभी हमने निकलना है बिश्केक के लिए, उधर कुछ काम है। तो चारों हम जा रहे हैं बिश्केक। यार ये देखे जी हमारे डोम की कंडीशन, ठीक है। तो यार मैं कहता हूँ वाह। तो चलते हैं यार बिश्केक का भी आपको जो भी उधर सीन हुआ, उधर तो बहुत खूबसूरत बिश्केक आज बना होगा, तो वो भी आपको दिखा। जी जैन मूवी नाश्ता कर रहे हो? हेल्दी नाश्ता, रात के टाइम नाश्ता। हाँ तो ठंड लग रही है नहीं लग रही है बताओ? अच्छा
तो यार बिश्कीक अभी पहुंच चुके हैं और रात हो गई है यार। इधर ना जितनी मर्ज़ी बारिश हो जाए, जितनी मर्ज़ी स्नो हो जाए, लेकिन जो है ना वो ट्रांसपोर्ट पर कोई असर नहीं होता, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि साफ़ रोड्स वगैरह ये वो साफ़ कर देते हैं। दूसरी बात ये कि यार इधर लाइट ही नहीं जाती। ये देख सकते हैं पाकिस्तान में अंधेरी आ जाए जनाब लाइट चली जाती है, 5-5 दिन जनाब लाइट नहीं आती। ये जनाब इनको आज़ाद हुए 25 साल हुए हैं, लेकिन इन्होंने अपना निज़ाम इतना कोई अच्छा किया हुआ है। तो आप ये देख सकते हैं ट्रैक पर कितनी स्नो पड़ी है। ट्रैक लेकिन बिल्कुल क्लियर है। ठीक है, सेब बहुत खट्टा है। हाँ जी, सेब बहुत खट्टा है जी। इधर सर्दियों में जो है ना वो सेब और स्ट्रॉबेरी और किन्नू ये चलता है। किन्नू जो है वो छोटा छोटा आता है, इतना इतना, पाकिस्तान से बिल्कुल सबसे थर्ड क्वालिटी वाला माल आता है किन्नू का पाकिस्तान से। लेकिन जो इधर का सेब और इधर की स्ट्रॉबेरी और चेरी वगैरह वो इधर बहुत अच्छी। चेरी तो मतलब गर्मी में होती है, लेकिन बाकी जो फ्रूट है वो बहुत अच्छा होता है। सो भाई लोग अभी हम आए हैं गुम सेंटर। ओ गिरने लगा था कैप्चर हो गया भाई तेरा। अभी हम आए हैं गुम सेंटर और ठंड मज़ीद बढ़ रही है और पूरा माहौल स्लिपरी हुआ पड़ा है, माहौल पूरा। सो गाइस हम अभी आ गए हैं गुम की अलमा पे और ये देखिए ये हमारी मक्खो भी आ गई है। ठीक है, ये सारे आ गए हैं, पूरा फ्लैट आ गया है। आज जनाब बिजनेस डिनर होगा, बिजनेस कंपनी से जब साथ उठ नहीं रहा था उसको कहा कि भाई बिजनेस डिनर है जल्दी आ। सो यार ये हम अभी हैं ग्लोबस पर गुम। ठीक है, ग्लोबस नहीं है ये। मुखो तुम ये ले तू तुम्हें तो मलूना को भी तुम्हें ये मलूना को भी ये चीज़ लेके दो। तो यार अभी ये सारे बिजी हैं थोड़ा सा, हम दो ही फ्री थे तो मैंने कहा कि मैं ना इसके साथ आपको मिलवा दूं। बाकी हम अभी डिनर करते हैं ना। डिनर करना क्या है आज डिनर बड़ा हाई फाइव होने वाला है। मैंने सुना है कि आज कुछ स्पेशल होने वाला भाई है। भाई KFC होना और क्या होना नहीं, है। हाई फाइव मतलब ये कि डिनर अच्छा होगा। ठीक है, हम KFC खाएंगे। जी ये ग्लोबस वाला, ओए ग्लोबस में तूने जॉब कर ली है। हाँ देखना, मैं भी उसको कहने लगा हूँ सेम अलमा और वाली। डर गई है। तो बस नहीं, अलमा है यार ये। अलमे ग्लोबस है अलमे, अच्छा जो भी है अलमा जो भी है यार, मुझे ग्लोबस और अलमा में ना वो मिक्स हो जाता है, लेफ्ट राइट में भी मिक्स हो जाता है, AM PM में भी मिक्स हो जाता है। न प्रावा नलेवा न प्रावा में हाँ, प्राइमा तो सीधा ये है। प्राइमा नहीं प्रेमा। तो ये यार इसने ज्वाइन कर ली है मैंने अलमा। उसको मैं कहने लगा हूँ या तुझे जलूना क्या जलोनी। जलोनी ग्रीन ग्रीन। हाँ हाँ दे रहा हूँ जैन, शर्जील, नबील, हमज़ा, साद और फसी और तू आज पूरा गैंग आया हुआ है यार बिश्केक। अभी हम जा रहे हैं जी, किधर जा रहे हैं यार मुखो बताओ। उड़ाने तुमने नहीं खाना। सुम जा रहे हैं जी फूड कोर्ट में। हाँ हाँ ओ इधर भाग। होली कर रहे की कर रहे हैं डील है वो सही कर गए हैं। भी 70% डिस्काउंट लगा हुआ है तेरे कपड़ों पर। मेरे कपड़े पे नहीं है, तुम्हारी भाभी के कपड़ों में। ओ जैन के जैन भाई इधर आओ बेटा, इधर टांगे इसके अंदर। यार माशाल्लाह माशाल्लाह आज तो हैवी। एक इंच दी मस्जिद किन्ने बनाई है।
ओए होए चलो यार सो गाइस ओए अजे ना खाओ सो गाइस मैं रोटी खा लवां ते फिर अगले व्लॉग में मिलते हैं अपना ख्याल रखना ओके देखते रहिए अल्लाह हाफिज़